बैठ गए ना अपनी अपनी जगह। जिनकी लर्निंग है वो वाले तो अपना काम करते रहो एक बार के लिए, तीनों चारों, ठीक है। उसके अलावा बाकी सबको टेस्ट देना है। टाइपिंग जैसे रविंदर, आपको आप दोनों को भी एनटीपीसी वाला पैटर्न रखना है। बाकी हिमांशु, हिमांशु सीएचएसएल पैटर्न एक्यूरेसी के साथ जितना हो सके आपका हाई वोल्ट पैटर्न, ठीक है। उसके अलावा सारे एनटीपीसी का पैटर्न रख लो। एक्सरसाइज लगाओ ओल्ड पेपर सीएचएसएल, सीएचएसएल के अंदर ओल्ड पेपर एक्सरसाइज नंबर लगाओ आप लोग 5, एक्सरसाइज नंबर 5 ओल्ड पेपर सीएचएसएल के अंदर वर्ड है उसके नियरली हाफ ऑफ द प्रीमेच्योर डेथ, टाइमिंग 10 मिनट की। इंग्लिश के अंदर ओल्ड पेपर एक्सरसाइज नंबर 5 सीएचएसएल का ओल्ड पेपर एक्सरसाइज नंबर 5 पैटर्न लगाना है एनटीपीसी। बाकी सबको तो जो 2 दिन है उनको मैंने बता दिया, ठीक है। इसके वर्ड है नियरली हाफ ऑफ द प्रीमेच्योर डेथ। क्वालीफाई के लिए चलना है अपने को। जो जो क्वालीफाई हो रहे हैं, एक दो जो नजदीक है उनका टारगेट पहले ये होना चाहिए कि थोड़ा स्पीड बन जाए, उसके बाद क्वालीफाई की ट्राई करेंगे, अभी के लिए नहीं है, ठीक है। बाकी नीरज जीतू आप दोनों को भी क्वालीफाई के लिए ही चलना है, ठीक है। लगा दिया सभी ने? टाइमिंग चेक कर लेना, ऊपर 10 मिनट की ही होनी चाहिए, फिर बाद में कोई ये ना कहे कि 5 मिनट का लग गया, ठीक है। हाँ भूपेंद्र आपके साथ ही होता है ऐसा थोड़ा बहुत। चलिए भाई 5 की काउंटिंग पे स्टार्ट करेंगे अपन। 5 4 3 2 1, चलो लिखना स्टार्ट करो। और रविंदर एक्यूरेसी के साथ जाना, ठीक है। और कोशिश रहना चाहिए जो पहला हाफ नजर आ रहा है ना उसमें गलतियां ना हो। बट वहाँ बैठी